क्या दोस्तों आप नज़ला खांसी जुकाम सर्दी से परेशान हो गए हैं? क्या दोस्तों आपको कब्ज रहता है? क्या दोस्तों आपके मुंह में इन्फेक्शन हो गया है? तो दोस्तों आप जो ये पान देख रहे हैं, आप इसे पान को जो दोस्तों इसका काढ़ा बना के सेवन करें। और दोस्तों आपके सीने पर ठंड बैठ गई है, वहाँ पर आपको दोस्तों सरसों का तेल लगा के इसकी पट्टी कर लेनी है। सुबह तक देखोगे दोस्तों आपके सीने पर जब हुआ बलगम और ठंड वगैरह बिल्कुल ही बाहर निकलेगी। और दोस्तों सर्दी खांसी जुकाम में पहले ज़माने में इसका उबाल के इसका काढ़ा पिया करते थे। और फ्रेंड काफ़ी ज़बरदस्त ये रामबाण होती है। और फ्रेंड वीडियो अच्छी लगे तो हमारे पेज को लाइक शेयर फॉलो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।